तो नमस्ते दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे ही होंगे और हम तो है ही अच्छे। तो आज मैं फिर आ गई हूँ ये बजाज चेतक लेके। और जैसे कि आप देख रहे होंगे, अब बहुत ठंड हो रही है। आज बहुत दिनों बाद हम सुबह के टाइम आए हैं, अर्ली मॉर्निंग। अभी उजाला हुआ है तो बहुत दिक्कत भी होती है सुबह के टाइम। आजकल तो बहुत ठंड लग रही है। अभी मैं सोची इनर विनर डाल के आने पड़ेंगे। बहुत ठंड, ये गर्म में भी मुझे ठंड लग रही है, तो सोचिए कितना ठंडा हो रहा है। इस बार अच्छी खासी ठंड पड़ने वाली है। तो हमने प्लान किया कि अब 10 ऑन टाइम आपको 10 बजे पूरा वीडियो मिलेगा, क्योंकि अब बीच में थोड़ा सा ऊपर नीचे हो रहा था। कभी टाइम नहीं लग रहा था, कभी बच्चे हैं, कोई साथ में नहीं है, तो हम बाहर छोड़ के नहीं आ पा रहे थे। तो इस चक्कर में अब आपको ऑन टाइम 10 o'clock आपको वीडियो मिलेगी। और बाकी आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज मैं हाई हील किक स्टार्ट करने वाली हूँ, और मैं इसको यहाँ वहाँ से लेके यहाँ तक ढो के लेके आई हूँ। स्टार्ट नहीं हो रहा था, तो अब देखते हैं ये कितना मेरे से स्ट्रगल करवाता है। इसे तो पहनना ही मेरे लिए स्ट्रगल हो गया है। जो लड़कियां हील्स पहनती है ना, उन्हीं को सल्यूट मारना पड़ेगा मेरी तरफ से। तो वही हील पेंसिल नॉर्मल जो वेज हील होती है उनके साथ तो कोई दिक्कत नहीं है, पर ये हील्स काफ़ी पेंसिल हील काफ़ी टफ होती है हैंडल करना, खासकर ऐसे जो पथरीले जगह होती है ऑफ रोड में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।